आज शेयर कर दोस्तों हम जैसी छत पे आ लियो खाना खाए दोस्तों, तो यहाँ पे देख लियो कबूतर के 2-4 कबूतर के एक साथ। तो हम अपना टिफिन में से रोटी निकाल के दिलियो, तो कबूतर बड़ा प्यार से रोटी खा लो। कबूतर देखा है रोटी खा लो एक साथ जो हो 3-4 हो। और ये आम बर्ड है दोस्तों, हर जगह पाई जाती है दोस्तों, हर रंग बिरंग के कबूतर दोस्तों। हम सब बच्चा में बहुत खेत में जो पकड़ ले रही दोस्तों, आप पोषित रही पहले। तो ये कबूतर की रोटी खिला रहा, जो अभी गर्मी के सीजन में चल बहुत तेज यानी हाई गर्मी है दोस्तों। तो रोटी पानी यही कुछ न कुछ जानवरों को खिलावे के चाहिए, बहुत ही पुण्य के काम हो दोस्तों। और ये हमारा बहुत दिन बाद मौका मिलो, हम जैसे ही देख लियो तैसी रोटी दे लियो तो खाना स्टार्ट कर दिलो। तो उन्हीं सबके साथ सोच लियो वीडियो शेयर कर लिया दोस्तों, वीडियो शेयर कर लियो। अच्छा लगता तो ढेर सारा प्यार सपोर्ट दिया। हम घर से लेके आ लियो पनीर सब्जी और मिक्स खीर दोस्तों, और साथ में भिंडी के भुजिया। ये सब खाना मम्मी जी के हाथ के बना लो दोस्तों। चला ये खाना के एंजॉय। अभी शाम में दोस्तों अपना लैब में बैठल छो, सारा काम खत्म।